हेलो एवरीवन, वेलकम अगेन माय यूट्यूब चैनल मम्मा बच्चा टॉक्स। आज हम फोनिक साउंड की सीरीज़ में यू साउंड पढ़ेंगे। इसके पहले हम साउंड ए ई आई ओ कंप्लीट कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक मेरे वो वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके पहले चेकआउट कीजिए। तो अब हम यू साउंड स्टार्ट करते हैं। यू का साउंड अ होता है। यू का फोनिक साउंड अ होता है। आप जब भी अपने बच्चे को यू का फोनिक साउंड सिखाएंगे तो यू अ इस तरह से उसके सामने बोलिए ताकि वो इसके साउंड को पहचाने। और जब भी यू से स्टार्ट होने वाले वर्ड आप बताएं तो यू अ अम्ब्रेला, यू अ अप, यू अ अंकल, यू अ अंडर, इस तरह से उसे वर्ड बताइए ताकि वो उसका साउंड अच्छे से आइडेंटिफाई कर पाए। अब यू का फोनिक साउंड सिखाने के बाद हम बच्चे को 2 लेटर ब्लेंड करवाना स्टार्ट करवाएंगे। हमें बच्चे के सामने बार बार ये 2 लेटर ब्लेंड करना है ताकि बच्चा वॉवल और कॉन्सोनेंट का साउंड समझ पाए और इजीली उनको ब्लेंड कर पाए। अ ब अब, अ क अक, अ ड अड, अ अफ, अ ग अग, अ ह अह, अ ज अज, अ क अक, अ ल अल, अ अम, अ न अन, अ प अप, अ र अर, अ स अस, अ ट अट, अ व अव, अ ज अज। इस तरह से आपको अपने बच्चे के सामने बार बार 2 लेटर ब्लेंड को रिपीट करना है। और जब वो सीख जाए तो आपको फिर उसको ओनली अब, अग, अड, अफ, अग, अह इस वे में उसके सामने बोलना है ताकि वो इजीली 2 लेटर को एक साथ प्रोनाउंस कर पाए। इसके बाद फिर हम CVC वर्ड स्टार्ट करेंगे। CVC वर्ड मतलब 3 लेटर ब्लेंड पे स्विच करेंगे। जब भी हम बच्चे को 3 लेटर ब्लेंड स्टार्ट करवाएंगे तो हमें 2 लेटर को एक साथ ही प्रोनाउंस करना है। अब हब, र अब रब, ट अब टब, क अब कब, ड अब डब, ग अग, ह अग हब, म अग मग, ट अग टग, र अग रग, ज अग जग। अट, ब अट बट, ह अट हट, प अट पट, न अट नट, क अट कट। अन, ब अन बन, ग अन गन, र अर रन, स अन सन, फ अन फन। अप, ह अप हब, क अप कप, ड अब डब, प अप पप, स अप सब। अब यहाँ पे यू का लॉन्ग साउंड यूज़ किया गया है। मैं आपको मेरे बाद में वीडियो में शॉर्ट साउंड और लॉन्ग साउंड के बारे में बताऊंगी। अभी हम सिर्फ लॉन्ग साउंड को प्रोनाउंस करना सीख लेते हैं कि किस वे में हम लॉन्ग साउंड को प्रोनाउंस करेंगे। उल, ब उल बुल, फ उल फुल, ड उल डुल, प उल पुल, म उल मुल। इस तरह से आपको ये 3 लेटर ब्लेंड बच्चे के सामने रोज़ रोज़ प्रैक्टिस करना है। इससे वो इजीली स्पेलिंग बनाना भी सीख जाएगा। धीरे धीरे वो बुक भी रीड करने लगेगा। अब जब हम उसको शॉर्ट सेंटेंस पढ़ाएंगे इस वे में, द शाइनिंग सन, द शाइनिंग सन, जॉन रन फास्ट, John run fast. The bus runs on the road. The bus runs on the road. A pub, in a tub. A pup in a tub. Rina had buns.
Rina had a buns. This is a cup. This is a cup. Geeta runs after her pup. Geeta runs after her pup. A yellow cup. A yellow cup. इस तरह से हमें बच्चे को शॉर्ट सेंटेंस पढ़ाना है जिससे वो भी इजीली इनको रीड कर पाएगा। इसके बाद अगेन मैं आपको इस तरह की वर्कशीट बच्चे के साथ में प्रैक्टिस करने का बोलूँगी। और हाँ, ये फिल इन द ब्लैंक आपको बच्चे से ही फिल करवाना है। फन कप टप जग मग गन हट सन डक। इस तरह से बच्चा जब ये फिल इन द ब्लैंक खुद से फिल करेगा तो उसको इनके वर्ड भी पता चलेंगे और वो स्पेलिंग भी इजीली याद कर पाएगा। अब आप इसकी प्रैक्टिस के बाद कुछ इस तरह की वर्कशीट भी तैयार कर सकते हैं। बच्चे से इस तरह से उससे कंसंट्रेशन लेवल इम्प्रूव करने के लिए पूछ सकते हैं कि किसके लास्ट में यू भी आया है, तो बच्चा इजीली यहाँ पे पहचानेगा कि किस वर्ड के लास्ट में यू भी आया है। जैसे पब के लास्ट में आया है, टब के लास्ट में आया है, ऐसे यूजी किसके लास्ट में आया है तो रग के लास्ट में आया। इस तरह से बच्चा खुद से स्पेलिंग सर्च करेगा और उसका कंसंट्रेशन लेवल भी बढ़ेगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। थैंक यू।